हेलो दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है और आप देख रहे हैं पोल्ट्री गुरुजी। और आज मैं आपको बताने वाला हूं फार्म बनाने के बारे में कि नए पोल्ट्री फार्मर कैसे नया पोल्ट्री फार्म बना सकते हैं। तो उसके बनाने में किस किस चीज़ की ज़रूरत है, ये सब मैं आज आपको बताऊंगा। तो सबसे पहली चीज़ आपको मैं बता दूं, जब भी आप नया पोल्ट्री फार्म स्टार्ट करते हो तो सबसे पहले आपको यही देखना है कि आपका फार्म किस डायरेक्शन में है। आपको अपना फार्म हमेशा ईस्ट टू वेस्ट बनाना है, मतलब पूरब से पश्चिम की तरफ। और इससे फ़ायदा ये आपको होगा क्योंकि जितने भी आइडियल फॉर्म है, मतलब जितने भी पहले बने हुए फार्म है, रिसर्च की गई है इसके ऊपर, तो वो सब जो बढ़िया चले हैं वो चले हैं ईस्ट टू वेस्ट। उनमें ज़्यादातर बैक्टीरिया जो होते हैं बीमारियों वाले, ये पनपते नहीं हैं और धूप भी अच्छी आती है और हवा भी अच्छी तरह से लगती रहती है चिक्स को। तो इसलिए ईस्ट टू वेस्ट ज़रूर बनाएं अपना फार्म। और अगर आपकी ज़मीन जैसे नॉर्थ टू साउथ है तो मैं आपको प्रेफर करूंगा कि आप छोटा पोल्ट्री फार्म बना सकते हो, कोई परेशानी की बात नहीं है। पर बड़ा अगर बनाना चाहते हो आप तो ईस्ट टू वेस्ट ही बनाना है आपको। और दूसरी बात लेते हैं फार्म की शेड के बारे में। फार्म की शेड आपको रखनी है सीमेंट वाली, या फिर आप जो कच्ची छत बनाई जाती है उसका भी यूज़ कर सकते हो। तो उससे फ़ायदा ये होगा कि जो ऊपर से धूप लगेगी उसके ऊपर, वो शेड जो होगी आपकी वो ज़्यादा गर्म नहीं होगी। अगर कंपेयर करें आप टीन वाली शेड से, मतलब मेटल की शेड से, तो उसमें वो गर्म ज़्यादा हो जाएगी और चिक्स को उसकी तपन लगेगी, तो चिक्स में मोर्टेलिटी ज़्यादा होगी, गर्मी की वजह से चिक्स ज़्यादा मरेगा। और मैं आपको साथ ही साथ एक और बात बताना चाहता हूँ कि आपको जो नीचे का फर्श मतलब फ्लोर रखना है अंदर फार्म में, वो कच्चा रखना है। या फिर अगर आपके यहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा डाउन रहता है तो आप पक्का भी रख सकते हो अपने यहाँ पर। और जैसा मैंने बताया आपको, कच्ची मिट्टी अगर नीचे रहेगी तो नीचे से चिक्स को ठंडक रहेगी और वो गर्मियों में भी बहुत अच्छी तरह से आप अपने फार्म में चिक्स को पाल सकते हो। और दूसरी बात कर लेते हैं कि आपको अपने शेड की लंबाई कितनी है। लंबाई आप कितनी भी रख सकते हो, बस चौड़ाई पर आपको 25 से 33 फीट के आसपास ही रखनी है। 25 से 33 फीट के बीच में आप चौड़ाई रख सकते हो अपने फार्म की। और लंबाई आप कितनी भी कर सकते हो, 5000 चिक्स तक का आपका फार्म होना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा बड़े की बात कर रहे हैं हम। अगर आप ज़्यादा बड़ा पोल्ट्री फार्म बनाना चाहते हो तो लगभग 5000 बच्चों तक, चिक्स तक का आप बना सकते हो। लंबाई आप कितनी भी कर लो, बस चौड़ाई 25 से 33 फीट होनी चाहिए। अगर इससे कम बनाओगे आप चौड़ाई में तो उसमें धूप ज़्यादा आएगी और गर्मी ज़्यादा लगेगी चिक्स को गर्मियों के टाइम। और सर्दियों में भी आपको परेशानी हो सकती है, उसमें चिक्स को जाने आने में परेशानी पड़ेगी। और इससे ज़्यादा चौड़ा अगर आप बनाओगे, 33 फीट से ज़्यादा चौड़ाई रखोगे अपने फार्म की, तो उसमें गैस ज़्यादा बनेगी। और गैस, अमोनिया गैस जो बनती है फार्म में, उससे तरह तरह की बीमारियां आती है। जैसे एसाइटिस की बीमारी जरूर आती है अगर आपका फार्म ज़्यादा चौड़ा है और उसमें गैस बन रही है, तो एसाइटिस की बीमारी ज़्यादा आएगी। उस बीमारी में होता क्या है कि चिक्स के पेट में पानी भरने लगता है। और मैं आपको एक और बात बता देता हूँ कि अगर अगर आप ऊपर बीच में अपने फार्म के वेंटिलेशन का सिस्टम करा लो तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि जितनी भी गैस रहेगी फार्म के अंदर वो सब ऊपर वेंटिलेटर के थ्रू बाहर चली जाएगी। और जैसा मैं आपको बता रहा हूँ ये फार्म बनाने के बारे में, आप फार्म को हमेशा मजबूत बनाने की कोशिश करिए। क्योंकि मैंने देखा है काफ़ी सारे पोल्ट्री फार्मर जो कच्चा फार्म बना लेते हैं, उन्हें नुकसान उठाना पड़ता है बाद में। जैसे हवा चलती है और बारिश होती है तो उनका फार्म गिर जाता है, और अगर अंदर चिक्स हो तो ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा नुकसान जाता है। तो मैं आपको यही कहूँगा कि फार्म को मजबूत बनाएं एकदम। जैसे उसमें पाइप का इस्तेमाल करो, जो आप आयरन के पाइप का, मतलब लोहे के पाइप जो इस्तेमाल करते हो वो हैवी यूज़ करो। और ऊपर जो शेड में यूज़ करते हो आप थोड़े बहुत लाइट भी यूज़ कर सकते हो, जिससे खर्चा आपका थोड़ा बैलेंस्ड रहे, ज़्यादा खर्चा भी ना हो और फार्म भी तैयार हो जाए। तो मैं आपको यही कहूँगा कि शेड जो आपको ऊपर की रखनी है वो सीमेंट वाली रखनी है, या फिर आप कच्ची छत का इस्तेमाल कर सकते हो। मेटल वाली शेड ना रखें अपने फार्म में, उससे आपको परेशानी ही परेशानी होगी, आप चिक्स नहीं पाल पाओगे। ना ही सर्दियों में वो ज़्यादा ठंडी हो जाएगी और गर्मियों में ज़्यादा गर्म हो जाएगी। तो इसलिए मैं प्रेफर करूँगा सीमेंट वाली शेड अपने फार्म में रखिए। और आप कहीं पर भी अपना फार्म बना सकते हो, बस ईस्ट टू वेस्ट बनाना है आपको अपना फार्म। तो इसी तरह से हम डेली आपको एक वीडियो इस तरह की जरूर बना के बताया करेंगे कि नए पोल्ट्री फार्मर कैसे पोल्ट्री फार्म शुरू कर सकते हैं और किस किस तरह से अपने फार्म में चिक्स को पाल सकते हैं। और शाम के टाइम हमारी रेगुलर वीडियो आएगी, जो हम डेली वीडियो बनाते हैं, डे 1 डे 2 इस तरह करके, वो हम इवनिंग में शाम के टाइम डाला करेंगे। और मॉर्निंग में हम स्पेशल नए पोल्ट्री फार्मरों के लिए एक सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, आज से वो सीरीज स्टार्ट है। और कल को हम कुछ अलग बताएंगे जो चिक्स को पालने के बारे में है नए पोल्ट्री फार्मरों के लिए।
और जो पुराने पोल्ट्री फार्मर है वो शाम की वीडियो भी देखें हमारी। शाम की वीडियो में हम डे 1 डे 2 इस तरह करके सीरीज बनाएंगे। हमारे 3 दिन बाद हमारे फार्म में चिक्स आने वाला है, तो हम डेली वीडियो बनाया करेंगे चिक्स के लिए भी, कि कैसे आपको पहले दिन कौन सी मेडिसिन का यूज़ करना है, कौन से विटामिन का यूज़ करना है। तो उस हिसाब से अगर आप हमारे साथ चिक्स को पालना चाहते हो तो आप भी उसी दिन चिक्स मंगा सकते हो। तो आपको ये फायदा रहेगा कि आपको आसानी रहेगी, हमारी वीडियो लगातार देखते रहोगे आप डे बाय डे, और अपने चिक्स को भी पाल सकते हो। और अगर आपका चिक्स बड़ा है तो भी आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हो। हम डेली वीडियो बनाते हैं, डेली वीडियो देखा करें हमारी। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर रखा है तो साइड में बेल का बटन है, उसे जरूर दबाएं। उसे दबा रखा है आपने तो आपको हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते होंगे ऊपर, और आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख पाओगे। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं इसी तरह से डेली वीडियो बनाता रहूंगा और आपको नई नई जानकारी देता रहूंगा। अगर आप हमारी वीडियो शेयर करना चाहते हो तो नीचे शेयर का ऑप्शन होता है, आप शेयर कर सकते हो अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप्स में और फेसबुक पर हमारी वीडियोस को। तो हमारी वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।